Yes. So these are Maxwell's equations. First is Gauss's theorem in electrostatics. Integral E dot ds is q by epsilon naught. What is the physical significance? Isolated charge exists. Ek to ye. And second thing, electric flux over a closed path is not zero. Right? Second equation is Gauss's theorem in magnetism. That is, the magnetic flux over a closed path is zero. Net magnetic flux over a closed path is always zero. एंड क्यू के प्लेस में आइसोलेटेड मैग्नेटिक पोल एग्जिस्ट नहीं कर रहा. इसका मतलब ये है कि आइसोलेटेड मैग्नेटिक मोनोपोल्स डोंट एग्जिस्ट. तो ये इंपॉर्टेंस है सेकेंड लॉ की. थर्ड इक्वेशन है इंटेग्रल ई डॉट डी एल इज माइनस डी फाइव बाई डी टी. उसको हम ऐसे लिख रहे हैं. ठीक है. So what is the physical significance of this equation? What is the physical significance of this equation? Physical significance of this equation is what? That when magnetic field changes with the time, electric field is produced. So iski physical significance likhiye that a time varying magnetic field can produce an electric field. ये उसकी सिग्निफिकेंस है. एंड फोर्थ इक्वेशन इज एम्पियर मैक्सवेल लॉ इंटेग्रल बी डॉट डी एल इज इक्वल टू म्यू नॉट आई सी प्लस आई डी. दिस इज कॉल्ड एम्पियर सर्किटल लॉ एम्पियर मैक्सवेल लॉ. उसका मॉडिफाइड फॉर्म है. दिस इज एम्पियर मैक्सवेल लॉ. आपको याद है ना एम्पियर सर्किटल लॉ क्या था? इंटेग्रल बी डॉट डी एल इज म्यू नॉट आई. यहां पे एक और टर्म ऐड हो जाती है उसमें म्यू नॉट आई सी प्लस आई डी. ये तो सिंपल करंट है आपका कंडक्शन करंट. ID is displacement current. तो एक ये एक न्यू करंट होता है जो इलेक्ट्रिक फील्ड के चेंज होने से प्रोड्यूस होता है. When electric field changes या electric flux changes, तब ये करंट प्रोड्यूस होता है. ठीक है. या फिर आप यहाँ पे प्रॉपर इसका फॉर्मूला ही लिख लेते हैं. एप्साइलन नॉट डी बाई डी टी ऑफ ईडीएस. ठीक है. तो इसकी फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है? दैट अ टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड कैन प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड. तो इधर हमारा रेट ऑफ चेंज ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड है और यहां मैग्नेटिक फ्लक्स आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है. तो ये दोनों इक्वेशंस लेट अस कॉन्सेंट्रेट ऑन थर्ड एंड फोर्थ इक्वेशन. ठीक है. ये कौन सी थी? फैराडेज लॉ ऑफ ईएमएफ. So these are four fundamental equations. These are four Maxwell's equations. तो ये four जो laws अभी तक हमने किए हैं उन्हीं को हम Maxwell equations कहते हैं. Now let us concentrate on third and fourth equation. हमने कहा कि when magnetic field changes with time, electric field is produced, and when electric field changes with time, magnetic field is produced. And when both magnetic and electric field change with time, then what happens? Then disturbances are produced in the space. Those disturbances are called electromagnetic waves. ठीक है. तो यहां से हम फिर define करेंगे. So when the time varying electric and magnetic fields oscillate at right angles to each other, वो एक दूसरे के perpendicular होने चाहिए. Oscillate at right angles to each other, then the disturbances produced in space are called electromagnetic waves. That oscillate perpendicular to both the fields. Further, जो waves produce हो रही है वो उन दोनों fields के भी directly proportional होती है. Is that clear, students? So write down the definition of electromagnetic waves. Write the statement of electromagnetic waves now. लिखिए. तो concept आपको समझ में आ गया ना? जब दोनों field time के साथ change होंगे perpendicular to each other, तब disturbances produce होंगी space में. And those disturbances are called electromagnetic waves. और इन तीनों की डायरेक्शन परपेंडिकुलर होगी.
electric and magnetic field will be perpendicular to each other and waves will be perpendicular to both the fields. ठीक है, चलो लिखो. डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. व्हेन टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड्स, व्हेन टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड्स ऑसिलेट एट राइट एंगल्स टू ईच अदर, ऑसिलेट एट राइट एंगल्स टू ईच अदर, disturbances are produced in space. Oscillate at right angles to each other. Disturbances are produced in space. At right angles to both the fields. The disturbances are produced in space at right angles to both the fields. These disturbances are called electromagnetic waves. These disturbances are called electromagnetic waves. ठीक है, अब हम इनको ड्रॉ करते हैं कि हाउ वी सेड कि दोनों फील्ड परपेंडिकुलर होंगे और इलेक्ट्रिक फील्ड ईएमएफ फर्दर उनके भी परपेंडिकुलर होगा. सो लेट अस सी दैट. Suppose this is x axis, ठीक है, this is your y axis and this is z axis, ठीक है. अब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड सपोज इधर है, मैग्नेटिक फील्ड इस साइड पे वेरी कर रहा है z axis के अलोंग. सो लेट अस ड्रॉ द वेरिएशंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी इन द, इट इज ऑसिलेटिंग अलोंग द y डायरेक्शन. Let us draw the oscillations of electric field vector. ठीक है, these are oscillations of electric field vector that we are drawing here. ठीक है, and let us draw the envelope. तो ये क्या है, इनको लेबल करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड ऑसिलेशन. दीज आर इलेक्ट्रिक फील्ड ऑसिलेशंस. नाउ लेट अस ड्रॉ मैग्नेटिक फील्ड ऑसिलेशन जेड एक्सिस के अलोंग. जेड एक्सिस के अलॉन्ग हमने मैग्नेटिक फील्ड वेरिएशन ड्रॉ कर दी. लेट अस ड्रॉ देयर एनवेलप. अब उनके एनवेलप ड्रॉ कर दो. ठीक है, सो दीज आर मैग्नेटिक फील्ड ऑसिलेशंस. दीज आर मैग्नेटिक फील्ड ऑसिलेशंस. तो अब आप देख रहे हो कि ऑटोमेटिकली यू कैन सी अ वेव प्रोपेगेटिंग अलोंग एक्स डायरेक्शन. सो दिस इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव विच इज प्रोपेगेटिंग परपेंडिकुलर टू बोथ द फील्ड्स. सो इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड वर परपेंडिकुलर टू ईच अदर एंड द वेव दैट इज प्रोड्यूस्ड, आप देख रहे हो कि वो आगे को जो फॉरवर्ड जा रही है वो इन दोनों फील्ड्स के भी परपेंडिकुलर. So this is the graphical generation of electromagnetic waves. Okay, this is graphical generation of electromagnetic waves. Is that clear? Yes, ma'am. Definition clear है, graph clear है आपको, ये labeled graph आपको clear होना चाहिए बिल्कुल. अब आपके MCQs वगैरह आने तो ये this thing is clear to you ना कि MCQs जो हैं वो आपके simple MCQ नहीं होंगे. There will be complicated, complex MCQs, more than one option is correct. ठीक है, assertion, reason type, ऐसे सारे mixed types होंगे. Case study type questions will be there. तो वो इतना easy नहीं होगा, आपको practice करनी पड़ेगी.
Now let us do electromagnetic spectrum. Electromagnetic spectrum after this. Next topic is EM spectrum. तो लिखिए क्या होता है स्पेक्ट्रम. इट इज एन अरेंजमेंट ऑफ ऑल द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इन द ऑर्डर ऑफ फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ. तो जब हम सारे कंपोनेंट्स ऑफ स्पेक्ट्रम को सारी ईएम वेव्स को ऑर्डर में लिखते हैं इधर इन द ऑर्डर ऑफ फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ देन दैट अरेंजमेंट इज कॉल्ड स्पेक्ट्रम. तो लिखो डेफिनेशन ईएम स्पेक्ट्रम. इट इज एन अरेंजमेंट ऑफ all electromagnetic waves, it is an arrangement of all the electromagnetic waves in the order of frequency or wavelength, in the order of frequency or wavelength. In the order of frequency or wavelength. चलिए तो EM spectrum. अब इसके सारे components लिखते हैं हम starting from radio waves. Radio waves, microwaves, ठीक है then infrared. Visible. अल्ट्रावायलेट रेज और रेडिएशन और वेव्स सो यूवी रेज आफ्टर दैट वी हैव एक्स रेज एंड गामा रेज. So these are the components of electromagnetic spectrum and this we have written in the order of decreasing wavelength or increasing frequency bhi keh sakte ho. If wavelength is decreasing, frequency must be increasing. So in the order of decreasing wavelength or increasing frequency, we have arranged the components of electromagnetic spectrum. So isi order mein aapko learn karna, right? So learn in this order. Fine. चलिए अब हमने हर कंपोनेंट को डिस्कस करना है, इनके प्रॉपर्टीज, इनके एप्लीकेशंस लिखनी. तो फर्स्ट हेडिंग दे दो रेडियो वेव्स. सो व्हाट आर रेडियो वेव्स यूज्ड फॉर. Radio waves are used for satellite communication. So, लिख लो radio waves का use क्या है. Important use is they are used for satellite communication. Satellite communication means TV programming और radio broadcasting में use होती है. ठीक है, radio waves are used for satellite communication and they are used for TV programming and radio broadcasting. TV programming and radio broadcasting. ठीक है, और रेडियो वेव्स का यूज क्या है. यू नो इन रेडार, रेडियो वेव्स आर यूज्ड इन रेडार आल्सो टू फाइंड टू लोकेट एनी ऑब्जेक्ट इन द स्काई. फॉर एग्जांपल टू लोकेट एनी एरोप्लेन. We have done this method in detail in plus one class, right? So radio waves are also used in radar. Second hai microwaves. Microwaves ke kya uses hai? They are also used in radar. And this will be a conceptual question rather ki why microwaves are better carriers for radar in comparison to radio waves. Radio waves se bhi better prove hoti hai microwaves radar mein. उसका रीजन क्या है, लिख लो रीजन क्या है. बिकॉज माइक्रोवेव्स डोंट
bend around, don't diffract, don't bend around the corners of obstacle. इनकी डायफ्रेक्शन कम है, वो अभी हमने ऑप्टिक्स में पढ़ना है डायफ्रेक्शन ऑफ लाइट क्या होती है. सो रफली आई गिव यू एन आइडिया, दिस इज यू कैन से बेंडिंग ऑफ लाइट अराउंड द कॉर्नर्स ऑफ एनी ऑब्जेक्ट. तो वो माइक्रोवेव ज्यादा डायफ्रैक्ट नहीं करती है, रेडियो वेव करती है, माइक्रोवेव ज्यादा डायफ्रैक्ट नहीं करती है. सो दैट्स वाई, ठीक है. तो लिख लो, माइक्रोवेव they are better carriers for radar in comparison to radio waves. Then second use, you know, they are used in microwave ovens for cooking also. Microwaves are used in ovens for cooking also. Jo microwave ovens hote hain unme ek device hota hai magnetron. To magnetron jo hai wo microwaves emit karta hai, theek hai. Aur uniform heating hoti hai microwave se, food gets cooked uniformly. Infrared waves, you know, infrared waves, they have longest wavelength out of the all the, if we say beyond the visible spectrum, infrared waves, they have wavelength greater than 700 nanometer. Infrared rays, they have wavelength greater than 700 nanometer. 700 nanometer. अब इनके यूजेस क्या है, दे आर यूटिलाइज फॉर ग्रीन हाउस इफेक्ट, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोड्यूसिंग ग्रीन हाउस इफेक्ट, एंड बिकॉज ऑफ ग्रीन हाउस इफेक्ट वी आर एबल टू सर्वाइव. मार्स पे ग्रीन हाउस इफेक्ट इतना कम है कि मार्स इज एक्सेसिवली कोल्ड प्लैनेट एंड लाइफ कांट ओरिजिनेट देयर बिकॉज ऑफ दिस, ठीक है. वहां पे इतनी ठंड है उसकी वजह से वहां पे लाइफ सस्टेन नहीं हुई अभी तक, ठीक है. बट infrared waves, they produce greenhouse effect and earth is having optimum amount of greenhouse effect. Rather global warming ke karke greenhouse effect aur badh raha hai, wo aur badhta ja raha hai, theek hai. Uski wajah se global warming hoti ja rahi hai, but otherwise greenhouse effect is necessary for the sustenance of human life. Aur kya use hai infrared waves ka, they are used for heat treatment in medical field, they are used for heat treatment also. क्योंकि आपको पता है इंफ्रारेड रेज दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल द हीट प्रेजेंट इन द सनलाइट. तो जितनी भी हीट हम फील करते हैं बट दे आर इनविजिबल. तो ये प्रॉपर्टी आप लिख सकते हो, इंफ्रारेड रेज दे आर इनविजिबल, ठीक है, दे आर इनविजिबल. और कोई यूज इंफ्रारेड रेज का आपको लगता हो, अगर एक तो वो इनविजिबल है, रिस्पॉन्सिबल फॉर प्रोड्यूसिंग हीटिंग इफेक्ट है, एंड एक और यूज लिखिए, दे आर यूज टू स्टडी हेज एंड फॉग कंडीशंस एट नाइट टाइम. नाइट टाइम पे हेज एंड फॉग फोटोग्राफी के लिए इंफ्रारेड वेव्स को यूज किया जाता है, ठीक है. तो लिख लो, टू स्टडी हेज एंड फॉग कंडीशंस एट नाइट, दैट इज डन यूजिंग इंफ्रारेड वेव्स. टू स्टडी हेज एंड फॉग कंडीशंस एट नाइट. अब विजिबल कंपोनेंट पे आते हैं. विजिबल, यू नो, इट कंसिस्ट ऑफ सेवन कलर्स विद ग्योर, एंड व्हाट इज द रेंज ऑफ वेवलेंथ ऑफ विजिबल लाइट, 400 नैनोमीटर टू 700 नैनोमीटर. द रेंज ऑफ वेवलेंथ ऑफ विजिबल लाइट इज 400 नैनोमीटर टू 700 नैनोमीटर. वॉयलेट की 400 है, रेड की 700 है, ठीक है. लॉन्गेस्ट वेवलेंथ इज ऑफ रेड कलर आउट ऑफ द सेवन कलर्स. अब विजिबल लाइट का यूज क्या है, यूज फॉर फोटोसिंथेसिस बाय प्लांट्स टू प्रिपेयर द फूड, ठीक है. विजिबल लाइट इज यूज्ड बाय प्लांट्स टू प्रिपेयर द फूड थ्रू द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. ये विजिबल रेज का यूज हो गया. एंड यू नो, ह्यूमन आई इज मोर सेंसिटिव टू विच कलर आउट ऑफ द सेवन. Yes, out of the seven colors, to which color human eye is the most sensitive? Batao. Yes, anyone? Yellow color. Yellow color with wavelength 550 nanometer. So, uske liye luminosity curve, that is maximum. That's why. So, for yellow color, human eye is the most sensitive. UV rays,
नेक्स्ट है अल्ट्रा वायलेट रेज, दीज आर द रेज दैट आर हार्मफुल टू प्लांट्स ऑल्सो, फॉर क्रॉप्स ऑल्सो, फॉर एक्वेटिक लाइफ ऑल्सो एंड फॉर ह्यूमन बींग्स ऑल्सो, बिकॉज दे कैन कॉज स्किन डिसीजेस, स्किन टैन, ल्यूकेमिया, कैंसर एटसेट्रा. ठीक है, तो यूवी रेज आर वेरी हार्मफुल रेज प्रेजेंट इन द सनलाइट. So that's why ozone layer is the protective blanket around earth that protects us from harmful UV rays. ठीक है, ये blanket Mars के around भी है, तो इसीलिए studies are on to explore life on Mars. But Mars इतना cold planet है जिसकी वजह से अभी तक life वहां पे originate नहीं हुई. ठीक है, but यहाँ पे भी UV rays की protection है. तो UV rays जो है ये ओजोन लेयर में जो होल हो रहा है एंटार्क्टिका के पास, वो डिप्लीशन का कॉज क्या है? यस, व्हाट इज द कॉज ऑफ ओजोन डिप्लीशन? कौन बताएगा व्हाट इज द कॉज ऑफ ओजोन डिप्लीशन? सबको बताइए, तो ये तो छोटे बच्चों को भी पता है कि ओजोन क्यों डिप्लीट हो रही है ओजोन लेयर. नो वन नोज. क्लोरोफ्लोरोकार्बन का यूज गवर्नमेंट ने बैन किया हुआ है बिकॉज दे डिप्लीट ओजोन लेयर. और सुपरसोनिक जेट एमिशंस, एरोसोल स्प्रेज जो हैं, और रेफ्रिजरेटर एमिशंस, दीज आर सम कॉजेज ऑफ ओजोन डिप्लीशन. व्हाट इज द केमिकल फॉर्मूला ऑफ ओजोन? केमिकल फॉर्मूला O3. यस, O3. ठीक है, अच्छा, यूवी रेज का अब यूजेस लिख लें इनके. पहला यूज तो ये है, दे आर यूज टू स्टरिलाइज वाटर, यूज टू किल बैक्टीरिया एंड जर्म्स इन वाटर. ठीक है, यूवी रेज का यूज लिखिए, यूज टू स्टरिलाइज वाटर, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट, यूज टू स्टरिलाइज सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट ऑल्सो. देन यूवी रेज आर ऑल्सो यूज टू स्टडी क्रिस्टल स्ट्रक्चर. नहीं, वो हम लिखेंगे उसमें, एक्स रेज में लिखेंगे. आप यूवी रेज के बस दो लिख लो, एक तो ये हार्मफुल कंपोनेंट है और एब्जॉर्ब्ड बाय ओजोन लेयर है. जरूरी नहीं हमने एडवांटेजेस लिखनी है, उसकी करेक्टरिस्टिक्स लिखनी है, प्रॉपर्टीज लिखनी है. और सेकंड लिख लो, यूज टू स्टरिलाइज वाटर, यूज टू स्टरिलाइज सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट. ठीक है, चलिए बाकी कल कंटिन्यू करते हैं हम. और टूडे वेट फॉर योर टेस्ट एट 5 o'clock. जस्ट 10 MCQs आर देयर, सो ऑल ऑफ यू विल अटेम्प्ट. It's compulsory for you to